दोस्तों, अगर आपके पास इस तरह के एम्पलीफायर है और यदि उसमें साउंड प्रॉब्लम है, यानी कि बिल्कुल साउंड देता ही नहीं है, तो हमारे वीडियो को पूरी तरह से देखिए, पूरा वीडियो देखें ताकि आप इस प्रॉब्लम को बिल्कुल अच्छी तरह से सॉल्व कर सकेंगे। ये 3055 ट्रांजिस्टर वाली एम्पलीफायर है जो कि इसमें बिल्कुल ही साउंड नहीं देती है। चलिए आइए टेस्ट करके आपको मैं दिखा दूं पहले कि साउंड ये बिल्कुल नहीं दे रही है। ये देखिए, मैंने ऑन कर दिया है स्विच, बिल्कुल भी साउंड नहीं दे रही है। मैं पूरी वॉल्यूम बढ़ा दिया, देखिए कुछ भी साउंड नहीं दे रहा है, बस थोड़ा सा बज रहा है, बिल्कुल भी साउंड नहीं है। ये देखिए मेरे भाई, पूरे मैंने वॉल्यूम बढ़ा दिया, लेकिन फिर भी साउंड नहीं दे रही है, थोड़ा सा भी साउंड नहीं दे। ये देखिए फ्रेंड, इसमें 5 ट्रांजिस्टर लगे हुए हैं जो कि 3055 RTF 3055 ट्रांजिस्टर है। तो चलिए फ्रेंड, अब इस प्रॉब्लम को सॉल्व करें। इससे पहले जो हमारी चैनल पे नए हैं, साउंड सिस्टम से रिलेटेड वीडियो के लिए प्लीज़ मेरे भाई मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करना ना भूलें। तो आइए दोस्तों, खोलते हैं इसे। ये देखिए फ्रेंड, इसमें 3 ट्रांसफार्मर लगे हुए हैं जो कि ये एक साउंड सिस्टम वाली है और एक पावर सप्लाई की है। ये वाली साउंड सिस्टम की है और ये पावर सप्लाई की। LED नहीं जल रही है, जरा मैं इसे ठीक कर रहा हूँ। ये बिल्कुल भी आसान है इस प्रॉब्लम को सॉल्व करना। इस एम्पलीफायर में इससे ज़्यादा साउंड दे ही नहीं रहा। ये देखिए फ्रेंड, आपके सामने में मैं बजा रहा हूँ इसे, लेकिन इससे ज़्यादा साउंड नहीं दे रहा है, बिल्कुल भी नहीं। एक्चुअली 3055 वाली बोर्ड में अक्सर ऐसा होता है कि इसके बराबर ऐसे ट्रांजिस्टर उड़ते रहते हैं, ट्रांजिस्टर अक्सर जल जाती है। तो हम सबसे पहले ट्रांजिस्टर चेक कर लेंगे कि मेरे सारे ट्रांजिस्टर सही है या नहीं। तो इस एम्पलीफायर के ट्रांजिस्टर जले हुए हैं मेरे भाई। यदि आपकी इस तरह की प्रॉब्लम आए तो सबसे पहले ट्रांजिस्टर चेक करनी है, और ट्रांजिस्टर यदि ख़राब है तो उसे चेंज कर लेना है। मैं अगले वीडियो में ट्रांजिस्टर किस तरह से चेक करनी है मैं वो दिखाऊंगा। वैसे इस एम्पलीफायर में दूसरा कोई प्रॉब्लम नहीं होता है, बस इसके ट्रांजिस्टर अक्सर उड़ते रहते हैं। और दूसरा प्रॉब्लम ये इसमें डायोड की प्रॉब्लम होती है, तो खैर वो छोड़िए। ये देखिए फ्रेंड, मैंने ट्रांजिस्टर को निकाल लिया है, अच्छे से निकालनी है इसे। और इस पे ये प्लास्टिक के पत्ती लगे होते हैं, तो इस पत्ती को बिल्कुल अच्छे से निकालना है, टूटे नहीं, क्योंकि हमें यही पत्ती फिर से लगानी है। ये देखिए फ्रेंड, मैंने सारे के सारे ट्रांजिस्टर निकाल लिए हैं। ये एक ट्रांजिस्टर मैंने इसलिए नहीं निकाली क्योंकि ये ट्रांजिस्टर सही है। सारे के सारे ट्रांजिस्टर को अच्छी तरह से निकाल कर और इसमें हम नए ट्रांजिस्टर डालेंगे। ये देखिए फ्रेंड, इस पत्ती को सही से निकाल लेना है। मैंने निकाल कर रख दिया। ये देखिए फ्रेंड, मैंने न्यू ट्रांजिस्टर लाया है। ये ट्रांजिस्टर एक्चुअली 2 टाइप के आते हैं, एक 75 का आता है और एक 45 का, और एक 12 का भी आता है। 3 टाइप के आते हैं, सॉरी फ्रेंड। तो मैंने ये
45 का लाया है RTF 3055 ट्रांजिस्टर। अब हम इसे सेट करेंगे इस तरह से। फ्रेंड, इसमें सबसे ध्यान देने वाली बात यह है कि ट्रांजिस्टर में बेस कलेक्टर एमीटर वाली पोल को ध्यान में रखते हुए इसमें लगाया जाता है। तो यदि आप इस पे ध्यान नहीं दोगे तो एम्पलीफायर नहीं चलेगी, क्योंकि गलत वायरिंग होने के कारण ये एम्पलीफायर काम नहीं कर पाएगा अच्छे तरह से। बिल्कुल एक ही दिशा में ट्रांजिस्टर लगाएंगे। इसमें RTF सीधी तरफ से होनी चाहिए। मैं अगले वीडियो में बता दूंगा कि इसमें कौन बेस और कौन कलेक्टर है, इसीलिए फ्रेंड हमारी वीडियो ज़रूर देखें। इस तरह से सारे में वो प्लास्टिक की पत्ती लगानी है, ये इसलिए दी रहती है कि शॉर्ट ना करे। ये देखिए फ्रेंड, ये चेंज किया हुआ ट्रांजिस्टर है जो मैंने इस बाजे से निकाली है। ये जिस तरह से लगे हुए था ठीक उसी तरह से लगा लेने हैं इसमें नए ट्रांजिस्टर। ठीक उसी तरह से नए ट्रांजिस्टर लगाने हैं। इसमें बेस कलेक्टर ध्यान में देते हुए लगाने। अब हम वायरिंग करेंगे इसके। पहले मैं सभी पोल के एमीटर वाली पोल को एक साथ जोड़ लेंगे। दो ट्रांजिस्टर के लिए दो ट्रांजिस्टर के एक साथ जोड़ेंगे। बेस को बेस के साथ और कलेक्टर को कलेक्टर के साथ और एमीटर को एमीटर के साथ जोड़ेंगे। यानी कि बिल्कुल जिस तरह से पहले जोड़े हुआ था ठीक उसी तरह से लगा लेना है। ये देखिए फ्रेंड, मैंने लगा लिया है। ठीक उसी तरह से वायरिंग कर लिया है। बेस को बेस के साथ, कलेक्टर को कलेक्टर के साथ और एमीटर को एमीटर के साथ। दो ट्रांजिस्टर को एक साथ जोड़ने हैं। ये देखिए फ्रेंड, मैंने सारे के सारे वायर को लगा दिया है। चलिए अब हम टेस्ट करेंगे इसे। ये देखिए फ्रेंड, कितने अच्छे साउंड दे रहे हैं। ये सॉल्व हो गई प्रॉब्लम। कोड हिल जा रहा है। मेरे पास कोड नहीं था बजाने का, इसलिए मैंने अंदर से इसे वायरिंग करके निकाला है एक कोड को और इसके माध्यम से बजा रहा हूँ। ये देखिए फ्रेंड, मैंने 8 इंच की स्पीकर लगा रखी है। बिल्कुल अच्छी साउंड दे रही है। तो फ्रेंड, मैं आप लोगों से फिर रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि यदि साउंड सिस्टम से रिलेटेड किसी भी प्रॉब्लम को सॉल्व करनी है
तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और लाइक और शेयर ज़रूर करें वीडियो को। थैंक यू फ्रेंड। फॉर वाचिंग दिस वीडियो। फ्रेंड, अगर हमारी वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और साउंड सिस्टम से रिलेटेड जुड़ी जितनी भी वीडियो है, कोई भी प्रॉब्लम के लिए मेरे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। थैंक यू फ्रेंड। डन।